सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में जब आप लोग कीबोर्ड से टाइपिंग करते हैं एंड आपका जो कीबोर्ड है वो अगर आपका वर्क नहीं करता, टाइपिंग आपका जो है वो अगर वर्क ना करे तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे हमने सेटिंग्स को ओपन किया, कीबोर्ड को अगर हम ऑन करेंगे, टाइपिंग अगर हम यहाँ पे कर रहे तो हमें कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। बट अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो पहले तो आप अपने वीवो के डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट करके ट्राई करें, हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ओके, या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो सेकेंड आपको क्लिक करना होगा ऐप्स पे, ठीक है। देन सी आल पे क्लिक करो एंड सर्च बार पे क्लिक करना है आपको जी बोर्ड, ठीक है। क्योंकि जो वीवो के डिवाइस होते हैं उनमें जो कीबोर्ड मिलता है आपको वो मिलता है जी बोर्ड कंपनी का। तो सिंपल हम जी बोर्ड पे क्लिक करेंगे, इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। देन आपको स्टोरेज एंड कैसे पे क्लिक करना है इसके, ठीक है। देन आपको क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करके डिलीट पे क्लिक करना है। आपको अपने जीबोर्ड का जो है डाटा क्लियर करना है। जब आप लोग डाटा क्लियर करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी, सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।